अरे पापा ले रुपया। ना ना ना, मैं ना ले रहा हूँ। अरे रख लियो ना। अरे भगवान क्यों मरवाइए हमें। अच्छा जी ऐसे नहीं मानेंगे, रुको अब हम ना मजा चखाए। तो पराठो तो खा लो। हाँ ठीक है, पराठो खा लिए। अरे मेरे पैसा कहाँ गए? यही तो रखे थे, कहीं तुमने इतना ले ले। जरा दिखाइए अपने पैंट की जेब। अरे मेरे पास कोई तुम्हारा पैसा वैसा नहीं है, छोड़ो हमें। हे भगवान, तो कहाँ है रुपया? यही पे तो रखे हुए थे हमने। अच्छा तो तेरी चाल है।